socialchannel.in. The wars of the 21st century will be fought over water. Water is a natural source of energy, but you cannot create it. There is no earth without water. 70% of Earth's surface is water, 97% of which is saline, found in oceans and seas. बचे हुए मात्र 3% में से 1% ही पीने का पानी या उपयोग करने का पानी होता है और 2% फ्रोजन ग्लेशियर्स का पानी होता है। हम अनजाने में ही कई लीटर्स पानी ऐसे ही बहा देते हैं। किसी ने बेहद खूब लिखा है, भारत में एक दिन में एक इंसान 135 लीटर पानी कंज्यूम करता है। तो जब भी आप ब्रश करते हैं उस समय नल को बंद रखें और ज़रूरत पड़ने पर ही यूज़ करें। इसी तरह शेव करते वक्त और नहाते वक्त नल और शावर को व्यर्थ ना बहने दें। Instead, use buckets full of water for bathing. कपड़े और बर्तन धोते समय भी पानी का समझदारी से उपयोग करें। इसलिए पानी की कीमत को समझिए। चाहे अमीर हो या गरीब, मानव जाति या पेड़ पौधे, कोई भी जीवित प्राणी पानी के बिना जिंदा नहीं रह सकता। To know more, log on to www.socialchannel.in. Socialchannel.in, India's first mobile channel. Miss call 8080 631 631.